हेलो एंड वेलकम बैक इन मास्टर कैम सीएनसी लेथ ट्यूटोरियल। मास्टर कैम के अब तक डिफरेंट वीडियोस के अंदर हमने लगभग सभी ऑपरेशंस के बारे में बात कर चुके हैं। जो भी हमारे जनरल ऑपरेशंस रहते हैं उनके बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं। तो इस वीडियो में हम पढ़ेंगे लेथ स्टॉक फ्लिप, जो कि हमारा ऑपरेशन रहता है पार्ट हैंडलिंग के अंदर। तो पार्ट हैंडलिंग के अंदर आज हम पढ़ने वाले हैं लेथ स्टॉक फ्लिप। इसका क्या यूज़ होता है, इसे किस तरीके से किया जाता है, किन किन पैरामीटर्स रहते हैं और उनमें से किन पैरामीटर को चूज़ करना रहता है और उन सभी पैरामीटर्स का मीनिंग क्या रहता है, इन सभी चीज़ों के बारे में हम आज पढ़ने वाले हैं। तो स्टॉक फ्लिप करने के लिए सबसे पहला हमारा रहता है कि एक्टिव स्पेंडल, अर्थात आप कौन सा आपको स्टॉक फ्लिप एक्टिव स्पेंडल में करना चाहते हो। अभी हमने ओनली लेफ्ट स्पेंडल दे रखा है, तो ओनली लेफ्ट स्पेंडल का ही ऑप्शन दे रहे हैं। देन स्टॉक फ्लिप करने के लिए हमें ज्योमेट्री में जाना है एंड ज्योमेट्री सेलेक्ट करनी है, अर्थात आप जो ज्योमेट्री को सिलेक्ट करना चाहते हो उस ज्योमेट्री को आपको सिलेक्शन कर लेना है। ज्योमेट्री सिलेक्ट करने के लिए आपको सिलेक्ट पर क्लिक करना है। देन यहाँ पर आ जाना है सिलेक्ट ऑल एडवांस्ड। सिलेक्ट ऑल एडवांस्ड पर क्लिक करते ही आपके पास ऑप्शन खुल जाता है ऑल एंटिटीज़। जैसे ही हम ऑल एंटिटीज़ पर क्लिक करते हैं तो हमारे जो भी ग्राफिक्स पर या स्क्रीन पर जो कुछ भी रहते थे एंटिटीज़ सारी की सारी सेलेक्ट हो जाती है। देन हमें क्लिक करना है एंड सिलेक्शन पर। जैसे ही हम एंड सिलेक्शन पर क्लिक करते हैं तो हमारी एंटिटी सिलेक्शन हो जाती है। अब हमें क्या करना है, अगला स्टेप ट्रांसफर करना है कि कौन सी पोजीशन से आपको ट्रांसफ़र करना चाहते हो। तो इसके लिए हमें ट्रांसफर्ड पोजीशन सिलेक्शन करनी है। इसके लिए हमें सेलेक्ट पर क्लिक करना है और जो भी आपका वर्क पीस रहे उसका जो सबसे लास्ट पॉइंट रहे लेफ्ट पे, उस पॉइंट पर क्लिक करना है। जैसे हम क्लिक करते हैं तो ओवरऑल हमारा जो वर्क पीस की जितनी लेंथ होगी वो वैल्यू यहाँ पर आ जाती है। आप चाहें तो यहाँ पर डायरेक्टली वर्क पीस की जो वैल्यू है उसको भी इनपुट करके ये प्रोसेस कर सकते हैं। तो मात्र इस इजी से फॉर्मेट को फॉलो करते हुए आप इजीली स्टॉक फ्लिप को कर सकते हैं। यदि आप इसके अलावा बाकी जो भी कमांड्स है उसके बारे में समझना चाहते हैं तो लीजिए, आपका स्टॉक फ्लिप कंप्लीट हो चुका है। अब हमने यहाँ पर पिछली बार इस तरफ से जितनी भी मशीनिंग थी कर चुके हैं। अब हम यहाँ पे स्टॉक फ्लिप करके एक ही ऑपरेशन के अंदर इस तरफ से भी मशीनिंग कर सकते हैं। तो थैंक यू वेरी मच। आई विश वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। मास्टर गेम के अंदर किसी भी ऑपरेशन या किसी भी टॉपिक के बारे में आपको कन्फ्यूजन हो तो प्लीज़ आप कमेंट कर सकते हैं। मैं आपके हर एक कमेंट को पढ़ता हूँ, क्योंकि मेरा चैनल वैसे भी ग्रोथ नहीं कर रहा। तो सभी चैनल को कमेंट्स को